नमस्कार दोस्तों, इस प्रोग्राम में हम आपको बता रहे हैं रिफ्लेक्स कफ इन फीमेल्स, औरतों में प्रतिवर्तित खांसी। मतलब किसी एक मर्ज को रोक देने की वजह से खांसी आ जाती है, तो उसका इलाज बता रहे हैं। इसमें सबसे पहली दवा है सेनेसियो, मासिक धर्म के दब जाने के कारण होने वाली खांसी। जब मासिक धर्म रुक गया और खांसी आ गई तो इस दवा से ठीक होगी। दूसरी दवा है सीपिया, जब खांसी कूल्हे से प्रारंभ होती हुई लगती है, वह कफ नमकीन होता है, तो सीपिया दवा से वो खांसी ठीक होती है। तीसरी दवा आपको बता रहे हैं मिलेफोलियम, मासिक धर्म या बवासीर के मस्सों को दबा देने के कारण खांसी हो जाती है, तो मिलेफोलियम से ठीक होगी। और अगली दवा है एक्टिया रेसिमोसा, इसका एक नाम और है सिमिसिफ्यूगा। तो एक्टिया रेसिमोसा का लक्षण है रात्रि के समय थका देने वाली खुश्क खांसी, जिसमें गुप्तांगों में विशेष संवेदनशीलता होती है, तो इस दवा को दिया जाता है। इसके बाद है अम्ब्राग्रीसिया, मूत्र कष्ट के साथ जब थोड़ी सी भावुकता पर खांसी एवं मासिक धर्म बढ़ जाता है, तो अम्ब्राग्रीसिया से ठीक होता है। इसमें मूत्र कष्ट के साथ जब थोड़ी सी भावुकता पर खांसी एवं मासिक धर्म बढ़ जाता है, तो अम्ब्राग्रीसिया से ठीक होता है। अगली दवा है एपिसमेल, युवतियों में मासिक धर्म प्रारंभ होने पर कर्कश खांसी, जिसमें दाईं ओर के गुर्दे में संवेदनशीलता होती है। युवतियों में मासिक धर्म प्रारंभ होने पर कर्कश खांसी, जिसमें दाईं ओर के गुर्दे में संवेदनशीलता होती है, तो ये दवा जो है एपिसमेल से इसकी खांसी ठीक होती है। अगली दवा बताने जा रहा हूँ वाइबर्नम ओपलस, गर्भावस्था की खांसी, जिसके कारण गर्भ गिर सकता है, यह इस प्रॉब्लम को रोकती है। यानी औरत अगर प्रेग्नेंट है, पेट में बच्चा है और उसको खांसी आती है तेज तेज, तो हो सकता है खांसी की वजह से बच्चा गिर जाए, तो इस दवा को विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए कि वाइबर्नम ओपलस 30 पोटेंसी में 30 इसको तुरंत प्रेगनेंसी में देते रहना चाहिए और जल्दी जल्दी देना चाहिए। 2-2 घंटे पर देना चाहिए और दिन भर में 4-5 बार दे देना चाहिए, ताकि उस तरीके की कोई दिक्कत न हो। हालांकि हमने ये भी बताया है वाइबर्नम प्रूनिफोलियम के बारे में कि वाइबर्नम प्रूनिफोलियम का मदर टिंचर अगर 15-15 बूंद पिला देंगे पानी में डाल के, तो बच्चा गिर नहीं पाएगा। किसी भी कारण से बच्चा गिर नहीं सकता अगर आप उस दवा को दे देंगे। लेकिन यहाँ पर हम बता रहे हैं कि अगर गर्भावस्था में खांसी आ रही तो वाइबर्नम ओपलस देना है और इस तरीके से देना है। अब अगली दवा हम बता रहे हैं कालीबाइक्रोम, ये भी गर्भावस्था की खांसी में दी जाती है। इसमें कफ जकड़ा हुआ होता है, इस दवा से कफ ढीला हो जाता है और 2-3 खुराक की खांसी को रोक भी देती है। सुबह दोपहर शाम इसको प्रेगनेंसी में दे सकते हैं। गर्भावस्था की खांसी में इस दवा को दिया है। अगली दवा मेडोरिनम, गैनोरिया या मूत्राशय में सूजन के कारण स्त्राव के साथ खांसी होती है, तो मेडोरिनम दवा दी जाए। तो दोस्तों, ये दवाइयाँ 30 पोटेंसी में ही यूज़ करनी है और इसको अगर आप गोली और 1 ग्राम की शीशी रखे हैं तो गोली भर करके और 15-16 बूंद दवा डाल करके, जैसे मैंने बताया है, उसको ठोक करके मिला करके और नियमित रूप से लीजिए। और अगर आप घर में व्यवस्था नहीं रखें तो सीधे दवा मंगाइए और 2-2 बूंद 1 चम्मच पानी में डाल करके पीना शुरू कीजिए या पेशेंट को देना शुरू कीजिए। और सुबह दोपहर शाम या सुबह दोपहर शाम रात जरूरत अनुसार 3 या 4 खुराक देते रहिए। निश्चित रूप से आराम मिलेगा और मेरी शुभकामनाएं आपके साथ है। जिस किसी महिला को इस तरीके की शिकायत है उसका ट्रीटमेंट आसानी से हो जाएगा, कम खर्च में। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।